रात भर सूखी खांसी ने सोने नहीं दिया, फिर डॉक्टर ने दी ये सिरप। एक बंदा ड्राई कफ से इतना परेशान था कि रात भर कफ आती है, फिर उसने ड्राई कफ स्टार्ट किया और आराम मिलना स्टार्ट हो गया। इसमें होता है कफ और कोल्ड कॉम्बिनेशन, जो कफ को कंट्रोल करता है और एलर्जी कम करता है। ये सिरप यूज होती है ड्राई कफ, एलर्जी कफ, थ्रोट इरिटेशन मतलब सूखी खांसी में इफेक्टिव है। लेकिन एक दिक्कत, इससे नींद आ सकती है और वेट कफ में ये सही नहीं होती। इसलिए ड्राई कफ सिरप डॉक्टर की एडवाइस से लें और ड्राइविंग से पहले अवॉइड करें। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर करना और नेक्स्ट कौन सी मेडिसिन या सिरप चाहिए वो कमेंट में बताना, और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।